अभी ये दिनों में काफ़ी बच्चों को हम देखते हैं कि ज़्यादा इन्फेक्शन होने के बाद निमोनिया या सीवियर अस्थमा का अटैक आता है। तो उसमें काफ़ी बार इन्फेक्शन वायरल इन्फेक्शन होते हैं या कभी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं। तो उसमें हम ये भी देखते हैं कि काफ़ी बार पेरेंट्स जो है ना, घर के घर में ही 2-3 दिन मेडिसिन देने पड़ते हैं। उनको लगता है कि पहली बार वो मेडिसिन से फ़ायदा हुआ था। ऐसा नहीं होता है। हमेशा जो इन्फेक्शन है वही होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो कभी भी अपने जो पीडियाट्रिशियन हैं उनको इवन पहले दिन, तीसरे दिन, पाँचवें दिन दिखाएंगे तो भी बहुत फ़ायदा होता है, क्योंकि शायद वो पहले 2-3 दिन आपको कुछ सिंपल मेडिसिन ही देंगे, लेकिन 20% टाइम में ऐसा भी हो सकता है कि जो स्ट्रेप्टोकोका है, निमोकोका है, ऐसे कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शंस है, फ्लू, अगर वो हो जाता है तो वो काफ़ी जल्दी पेशेंट को सीरियस कर सकता है। बहुत मात्रा में उसका नुकसान होकर आगे भी उसके कॉम्प्लिकेशंस, बाद में प्रॉब्लम होती है। उससे ही फिर आगे ये बच्चों को क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिसीज़ की शुरुआत, अंदर से इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है। तो कभी भी हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन लेना बहुत ज़रूरी है। शायद 100 बार में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन एक ही बार अगर कभी ज़्यादा इन्फेक्शन होके अगर एडमिट करने की पारी आती है तो उसमें बहुत नुकसान होता है बच्चे का, क्योंकि काफ़ी एंटीबायोटिक देने पड़ते हैं बाद में, काफ़ी दिन भी लगते हैं, पूरी फैमिली सफ़र होती है। इसलिए हमेशा जो है हर टाइम वही इन्फेक्शन नहीं रहता है, वही मेडिसिन लागू होगी इसकी कोई गारंटी नहीं होती है।